और जैसे ही वो स्टोरी का क्लाइमैक्स बढ़ता गया, किचन से आवाज़ आई। इस बार बहुत ज़्यादा तेज़ आवाज़, जैसे सारी प्लेटें फर्श पे गिर गई। सब भाग के गए, किचन बिल्कुल खाली, लेकिन फर्श पर पानी था, जैसे किसी ने अभी ही हाथ धोए हों। जब 9वां दिन था तो सबने डिसाइड किया कि ये जगह ठीक नहीं है। तब इधर इतनी अजीब-सी चीज़ें होने लगी हैं तो सबने पैकिंग स्टार्ट कर दी, सारी चीज़ें फाइनल हो गई। लेकिन रात को 2:50 पे सीढ़ियों से एक आवाज़ आई, जैसे कोई चल रहा हो, टक, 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 टक करके। तो फरहान ने दरवाज़ा खोला, हॉल बिल्कुल खाली था, लेकिन महक जो उनकी बहन थी ने धीरे से कहा कि वो वापस आ गया है सीढ़ियों पर। फरहान ने पूछा, कौन? महक ने जवाब दिया, वो जो मम्मा की कहानियां सुनता है। और उसी वक्त लॉबी की लाइट एकदम ऑफ हो गई।